نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير سورة نساء آیت نمبر 34 سے 36 تک الرجال مرد رجل کی جمع رجال الرجال مرد حضرات قوامون قوام ہیں قاما یقوم سے یہ لفظ قوام ہے فعال کے وزن پہ مبالغے کا صیغہ ہے ترجمہ اس کا کیا گیا ہے حاکم عربی میں قوام اس شخص کو کہا جاتا ہے جو کسی نظام کا چلانے والا کسی کام کا ذمہ دار ہو قاما کے بعد اگر با آئے تو اس کے معنی ہوتے ہیں قائم کرنا جیسے قائم بالقسط انصاف قائم کرنے والے کو کہتے ہیں کیونکہ قاما کے بعد با لگا اور قاما کے بعد اگر علا کا صلہ آئے تو اس کے اندر نگرانی حفاظت اور کفالت کا مفہوم پیدا ہو جاتا ہے قوامونا علی النساء میں بالا تری کا مفہوم بھی ہے اور کفالت و تولیت کا بھی اسی لیے اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے کہ مرد عورتوں پر حاکم ہیں یا سرپرست ہیں قوامونا حاکم ہیں علی النساء عورتوں پر بما اس وجہ سے جو فضل اللہ فضیلت دی اللہ نے فضل یفضل تفضیل فضیلت دی اللہ نے بعضہم ان میں سے بعض کو علی بعض بعض پر وبما اور اس وجہ سے جو انفقو انہوں نے خرچ کیا انفقا ینفقو انفاق مستر ہے انفاق خرچ کرنا انفقو فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ جو ان سب نے خرچ کیا من اموالہم اپنے مالوں میں سے یعنی یہ دو ریزنز ہیں مردوں کو قوام بنانے کی ایک تو وہ اپنا مال خرچ کرتے ہیں ایک اللہ نے ویسے ان کو جسمانی لحاظ سے ذہنی لحاظ سے فضلہم ان کو فضیلت دی ہے فالصالحات پس نیک عورتیں صالحات ان کی جمع صالحات نیک عورتیں صالح عورتیں کون ہوتی ہیں قانتات فرما بردار ہوتی ہیں قانتا کا لفظ قنوت سے ہے ہم نے پیچھے یہ پڑھا تھا کہ آجزی کے ساتھ فرما برداری کرنا اس میں آجزی کا مفہوم بھی پایا جاتا ہے قانتاتن فرما بردار ہوتی ہیں عاجزی کرنے والی ہوتی ہیں حافظات حفاظت کرنے والی ہوتی ہیں ایک مسلمان عورت کی خوبیاں سنتے جائیے حافظہ کی جمع حافظات حفاظت کرنے والی ہوتی ہیں للغیبی عدم موجودگی میں غیب میں بھی جب اس کا شوہر اس کے سامنے نہیں ہوتا تب بھی بما اس وجہ سے جو حافظ اللہ حفاظت کی اللہ نے حافظہ یحفظو حفاظت کرنا اللہ اللہ نے حفاظت کی واللاتی اور وہ عورتیں جو اللذی مذکر تھا اس کی مؤنث اللاتی اور وہ عورتیں جو اللاتی تو واحد مؤنث ہوتا ہے نا یہ اللاتی ہے یہ جمع مؤنث ہے اور وہ عورتیں جو تخافونا تم ڈرتے ہو خافا یخافو ڈرنا تخافو تم ڈرتے ہو تخافونا تم سب ڈرتے ہو نشوزہن ان کے نشوز سے ان کی سرکشی سے ان کی نافرمانی سے پھر کیا کرو اگر کوئی نشوز پہ اتر آئے عورت نافرمانی کرنے لگے زبان درازی کرنے لگے فائزوہن تو تم انہیں سمجھاؤ نصیحت کرو وعظا یعظو
होता है जिसके लिए उर्दू में लफ्ज एक वाज भी आता है, वाज करना, नसीहत करना। फाइदूहुन्ना, तो तुम उन्हें नसीहत करो, उन्हें समझाओ बुझाओ। और दूसरे नंबर पे क्या करो अगर नसीहत से नहीं समझती, वाहजुरूहुन्ना, और फिर छोड़ दो उन्हें। हिजरत करना इसी से होता है ना, एक जगह को छोड़ के दूसरी जगह चले जाना। वाहजुरू, और छोड़ दो उन्हें, हुन्ना उनको, फिल मजाजी, बिस्तरों में, अलग बिस्तरों में उनको कर दो, उनके बिस्तर अलग कर दो, बिस्तरों में छोड़ दो, उन्हें तन्हा कर दो। तीसरे नंबर पे आप दोनों सूरतें, समझाना भी काम नहीं आया, अलहदा होके भी देख लिया, तन्हाई भी दे के देख ली, अब तीसरे नंबर पे, अब ये हजम नहीं होते ये अल्फाज जो भी हम पढ़ रहे हैं, खास तौर पे औरतों के तो गले का कांटा बन जाते हैं, और ये इतनी आसानी से औरतें इसको हजम नहीं कर पाती। लेकिन अल्फाज मेरे नहीं हैं, अल्फाज अल्लाह के हैं, कलाम अल्लाह का है। वज़रिबूहुन्ना, और आप थोड़ी बहुत अरबी भी अब समझने लगे हैं, ज़र्ब लगाना क्या होता है, वज़रिबूहुन्ना, और मारो उनको, हुन्ना उनको, जाराबा यज़रिबु, मारना भी होता है, बयान करना भी होता है। फाइन, फिर अगर, अतानकुम, वो अतात करने लगी तुम्हारी। अतात क्या होती है? अता युतीयु इतातुन, हुक्म मानना, फर्मा बरदारी करना, अतात करना, कहना मानना। अगर वो तुम्हारा कहना मानने लग जाएं, अताअत करने लग जाएं, फरमाबरदारी करने लगे तुम्हारी, फला ताबगू, तो ना तुम तलाश करो। इबगा यबगी, तलाश करना, ढूंढना, खामखा पीछे पड़ना किसी चीज के। मर्दों को नसीहत क्या की जा रही है? फला ताबगू अलैहिन्ना, उन पर सबीला, रास्ता, खामखा उनके वो पिछली बातें याद करा के, और उनको ज्यादती के लिए नए नए रस्ते उनके लिए तलाश ना करो, अगर वो तुम्हारी अतात करने लग जाएं तो। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला काना है, अलीयन कबीरा, तुम अगर बुलंद हो, इस वक्त अल्लाह ने तुम्हें एक दर्जा ज्यादा दिया है, तो अल्लाह बहुत बुलंद है, अलीयन बुलंदो बाला है, कबीरा बहुत बड़ा है। ये ना समझो कि हम अगर इस वक्त अपर हैंड है हमारा, जैसे कि हमने पीछे पढ़ के आए हैं कि मर्दों को अल्लाह ने एक दर्जा औरत के से ज्यादा दिया है, उन पर एक दर्जा वो ऊपर हैं, तो अल्लाह ने औरतों को समझाया साथ मर्दों को कि तुम फिर उनके लिए खामखा उनको तंग करने के रास्ते तलाश ना करो, अगर वो तुम्हारी अताअत करने लग जाएं तो। वाइन खिफ तुम, और अगर तुम्हें डर हो, शिकाका, इख्तलाफ का, बेनिहिमा, उन दोनों के दरमियान, फब असू, तो तुम मुकर्रर करो, हाकमन, एक मुनसिफ। अब सारी बातें नाकाम हो चुकी हैं, पहले नसीहत करना भी, उनको अलग छोड़ना भी, हल्की जर्ब लगाना भी, जिसका अभी हम देखेंगे तफसीर में कि अल्लाह के नबी ने इसको बहुत नापसंद किया, और जो है उसको कहा कि सिर्फ वो हल्की मार, उसे कहा, बल्कि हजरत अब्बास ने तो कहा कि एक मिसवाक के साथ जर्ब लगाना। बहरहाल उसको हम देखेंगे, अगर वो भी अब नाकाम हो गया, अब क्या करना है? अब एक हकम लड़की के घर वालों में से, और एक हकम लड़के के घर वालों में से मुकर्रर कर लो, हकमन, एक मुनसिफ, मिन आहली ही, उसके खानदान से। अब ही की जमीर चूंकि मुजक्कर है तो ये मर्द के लिए है। वहाकामन, और एक मुनसिफ, मिन अहलिहा, उसके खानदान से, ये हा की जमीर मुन्नस है तो बीवी के खानदान से। इन युरीदा, अगर वो दोनों इरादा करें, चाहें, अब अलिफ जो है ये मुसन्ना के लिए है, दो के लिए है, वाहिद के बाद जो मुसन्ना आता है, अगर वो चाहेंगे यानी दोनों चाहेंगे, इस्लाहन, इस्लाह करना, युवफ्फिकिल्लाह, मुआफ़कत पैदा कर देगा अल्लाह ताला, वफ़्फ़क़ा युवफ़्फ़िकु, अल्लाह मुआफ़कत पैदा कर देगा, बैनहुमा, उन दोनों के दरमियान,
इन्ना लाहा, बेशक अल्लाह ताला काना है, अलीमन खबीरा, खूब जानने वाला, खूब खबरदार। अल्लाह को पता है, हर चीज़ को वो जानने वाला है, वो खबरदार है कि हकमैन जो हैं वो उनकी नीयत क्या है और इन दोनों फरीकैन की क्या नीयत है। अल्लाह दिलों के भेद जानता है। वाबुदू, और तुम इबादत करो अल्लाह अल्लाह की, वला तुशरिकू, और ना तुम शरीक बनाओ भी उसके साथ शैयन किसी को, वबिल वालिदैनी, और वालदैन के साथ एहसानन हुस्ने सलूक करना, वबिल कुरबा और करावत वालों के साथ, वल यतामा और यतीमों के साथ, वल मसाकीनी और मस्कीनों के साथ, वल जारी जिल कुरबा और हमसाया, जार कहते हैं हमसाये को, जिल कुर्बा कराबत वाला रिश्तेदार हमसाया, वल जारी और हमसाया, अल जुनूबी अजनबी हमसाया, व साहिबी और साथी, बिल जम्बी पहलू का, करवट का, जैसे सफर में कोई साथी बन गया, कोई क्लास फेलोज हैं, वबनि सबील और मुसाफिर रास्ते के बेटे, वल जारी और हमसाया, अल जुनूबी अजनबी, व साहिबी बिल जम्बी और साथी पहलू का, ये दोबारा से मेरा ख्याल मैंने कर दिया, वबनि सबील और मुसाफिर, व मा और जिसके मालाकात मालिक बने हैं, अईमानुकुम तुम्हारे दाएं हाथ। अब तो ये बार बार हम पढ़ते हैं, इसकी वजाहत की जरूरत नहीं है। इन्नल्लाहा, बेशक अल्लाह ताला, ला युहिब्बु नहीं पसंद करता, मन काना उसे जो हो, मुख्तालन फखूरा मगरूर और फख्र करने वाला, गुरूर करने वाला, उसे अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। चलें जी, आयात तो थोड़ी सी हमने ज़्यादा कर ली हैं, लेकिन वजाहत आज बहुत वजाहत तलब आयात हैं, बहुत टाइम कंज्यूमिंग हैं। आज अगर ये नहीं भी कंप्लीट होता तो इंशाल्लाह हम इसको कल भी कंप्लीट कर लेंगे, 2 दिन पे इसको ले जाएंगे। लेकिन ये बात हमने समझनी है कि ये जो हमारा माशरा तो जो है, खैर मुसलमान माशरा है, इसमें भी, और मगरिब से जो एक हमारी औरतों के लिए एक ऐसा जहन बना दिया गया है, एक ऐसा उनको उनके ऊपर ऐसे असरात डाल दिए गए हैं कि हम मुसलमान होते हुए, कुरान को मानते हुए, कुरान की बाज़ बातों पे ही हम इतराज़ करते हैं। ये भूल जाते हैं कि ये अल्लाह का कलाम है। अब ये जो अल्फाज है ना, अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसाई, मर्द औरतों पर हाकिम है, ये हाकिम का लफ्ज़ ही पहले तो किसी को हजम नहीं होता। अभी मैंने वजाहत की है आपके लिए कि ये कव्वाम के बाद जब अला आ जाए तो उसका मतलब ही सरपरस्त होता है, निगेबान होता है, हाकिम होता है। और औरत भी जब बीवी बनकर खानदानी निजाम में दाखिल होती है, इस हैसियत में अल्लाह ने मर्द को खानदान का सरबरा बनाया है, उसके खानदान का कवाम बनाया है, जिम्मेदार बनाया है, और कफील बनाकर उसको एक भारी जिम्मेदारी का एजेंडा उसके हाथ में थमा दिया। अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसा, मर्द औरतों पर कव्वाम हैं, मर्द को कव्वाम बनाया यानी निजाम चलाने का जिम्मेदार बनाया। ये आयत तो खवातीन के लिए आयत निजात है, अगर कोई समझे तो, समझने की बात है ना। अगर आप उल्टा समझेंगे, वही जो हम पढ़ के आए हैं सूरह बकरा में, युदिल्लु बिही कसीरम व यहदी बिही कसीरा, इन्हीं आयतों से बहुत से लोग गुमराह हो जाते हैं और बहुत से हदायत पा जाते हैं। अगर देखा जाए दूसरे, अगर आप तरीके से सोचें और वो तासुब की आनक उतार दें, यही एक आयत है जो औरतों को बहुत से झंझटों से निजात दिला देती है, और यही एक आयत है जो मगरिब परस्त औरतों के लिए बड़ी परेशानी का बाइस है। वो पेचोताप खाकर रह जाती हैं कि मर्द को इस्लाम ने बड़ा बना दिया, और मर्द तो औरत की जो मसावात का एजेंडा वो लेके निकली हैं, वो धरी की धरी रह गई। हालांकि ठंडे दिलो दिमाग से अगर गौर किया जाए तो ये आयत मर्द के सर पर बजाहर तो बड़ाई का ताज रख देती है कि लेकिन हकीकत में तमाम जिम्मेदारियां उसी पे लाद देती है।
औरत की नाज बरदारी पर मर्द को मामूर कर देती है। तमाम मुश्किल बोझिल नागवार काम जो हैं वो मशक्कत से मर्द करता है, औरत को इस सारी मशक्कत से महफूज कर दिया गया है, औरत को घर की मलका बना दिया, जबकि मर्द को उसे तहफ्फुज़ फराहम करने वाला, निगहबानी अत फराहम करने वाला और आराम और राहत देने पर लगा दिया अल्लाह ताला। कामों और जिम्मेदारियों को का सारा बोझ मर्द के कंधों पे डाल दिया। ये अल्लाह ने बड़ी ठीक ठीक तकसीम की है। और ये भी जहन में रखें कि ये दुनियावी इंतजाम की आयत है, फजीलत या मर्तबे की आयत नहीं है। फजीलत की बुनियाद तो अल्लाह ने फरमा दिया, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, अल्लाह के नजदीक तुम में सबसे ज्यादा इज्जत वाला वो है जो तुम में सबसे ज्यादा मुत्तकी है। फिरौन मर्द था ना और हजरत आसिया औरत थी, लेकिन वो मर्द रांदा दरगाह हो गया और औरत ने इज्जत और तकरीम का कौन सा मर्तबा पाया वो हम सब जानते हैं। तो ये तो दुनियावी इंतजाम के लिए अल्लाह ताला ने ये फरमाया है, जिससे पता नहीं हमारी सोच का अंदाज है कि हम पता नहीं किधर को जा रहे हैं। और इसके पीछे भी कोई एजेंडा है, ये नहीं है कि हमारी औरतें मुसलमान होते हुए दूसरों के शिकंजे में कैसे फंस जाती हैं, दूसरों की बातों में कैसे आ जाती हैं। ये बात तो बहुत पहले की, अगर थोड़ा सा हम तारीख पे पीछे नजर डालें तो एक अंग्रेज ओरिएंटलिस्ट, ओरिएंटलिस्ट कहते हैं उर्दू में मुस्तशरिक कहा जाता है, वो लोग होते हैं जो दीन इस्लाम का मुताला करते हैं बस तनकीद की खातिर, उन्हें कहा जाता है मुस्तशरिक ओरिएंटलिस्ट। उसका नाम था एडवर्ड विलियम, एडवर्ड विलियम लीन उसका नाम था। उसने कुरान के कुछ हिस्सों का अंग्रेजी में तर्जमा किया। पहली बार उसका ये तर्जमा लंदन से 1843 में छपा। उस तर्जमे के साथ एक दिबाचा शामिल था जिसमें उसने इस्लामी तालीमात का तारुफ करवाते हुए लिखा कि इस्लाम का तबाहकुन पहलू औरत को हकीर दर्जा देना है। ये इस्लाम का तबाहकुन पहलू है कि उसने औरत को हकीर दर्जे पे रखा है। ये बात इतनी आम हुई कि हर शख्स बेतकल्लुफ इसको दोहराने लगा। इस बयान को अब तकरीबन 150 साल गुजर चुके हैं, मगर अब तक लोगों के यकीन में कोई फर्क नहीं आया। औरत के बारे में इस्लाम के नुक्ता नजर को उन्होंने डिग्रेडेशन का नाम दिया, इस्लाम औरत को डिग्रेड करता है। ये तो दरअसल उन्होंने बात को बिगाड़ कर पेश किया है ना। औरत के बारे में इस्लाम का कहना ये नहीं है कि वो मर्द से कम है, इस्लाम का कहना तो सिर्फ ये है कि औरत मर्द से मुख्तलिफ है, नॉट बेटर बट डिफरेंट, उन दोनों में फर्क है, वो दोनों एक जैसे नहीं हैं, ये एक दूसरे के मुकाबले में सामने खड़े कर दिया है इन्होंने, उनको मुकाबले में ला खड़ा किया है, ये मुकाबला नहीं है। एक डॉक्टर जैसे अपने मरीज से कहता है कि आंख तुम्हारे जिस्म का नहायत नाजुक हिस्सा है, तुम अपनी आंख के साथ वो मामला नहीं कर सकते जो मिसाल के तौर पे तुम अपने नाखून के साथ करते हो, अपनी आंख के मामले में तुम्हें ज्यादा मुहतात होना चाहिए। तो डॉक्टर की ये इस हदायत का ये हर किस मतलब नहीं होता कि नाखून के मुकाबले में आंख को वो कमतर दर्जा दे रहा है, कमतर दर्जा नहीं दे रहा बल्कि वो नाखून के मुकाबले में आंख के फर्क को बता रहा है। बिल्कुल ऐसे ही अल्लाह ने इन दोनों में जो तकसीम की है कामों की, तो उस तकसीम से दर्जा कैसे कम हो गया भाई। औरत और मर्द के बारे में इस्लाम में जो कवानीन है वो सब इसी असूल पर मबनी है कि औरत और मर्द दो अलग अलग सिनफे हैं, तख्लीकी एतबार से दोनों के अंदर फर्क पाया जाता है। इसलिए खानदानी जिंदगी में दोनों का दायरा अमल एक नहीं हो सकता। जब दोनों के दरमियान जो हयातियाती बनावट है उसके एतबार से फर्क है, तो इनके दरमियान अमल के एतबार से भी लाजमन फर्क होना चाहिए। अगर देखा जाए तो पिछले जितने भी मजाहिब गुजरे हैं उनका नुक्ता नजर भी यही रहा है औरत के बारे में। हजारों बरस की तारीख में कभी इस बात पर कभी शुबा नहीं किया गया, लेकिन दौरे जदीद में आज़ादी निस्वा की तहरीक ने पहली बार दुनिया में ये जहन पैदा किया कि औरत और मर्द दोनों यकसा हैं
और दोनों को हर मैदान में यकसा काम के मौके मिलने चाहिए। ये तहरीक उठी तो थी सबसे पहले बरतानिया में 18वीं सदी में, इसके बाद पूरे यूरोप में फैल गई, अमेरिका में फैली, और फिर एक किताब लिखी गई जिसका नाम था विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन। उसमें लिखा कि तालीम, रोजगार और सियासत के मैदान में औरतों को वही मौके मिलने चाहिए जो मर्दों को हासिल हैं। एक ही अखलाकी मयार होना चाहिए जो दोनों असनाफ पे जिसका इतलाक किया जाए, दोनों के लिए एक ही मयार होना चाहिए। इस बात को इतने जोरों शोर के साथ उठाया गया कि हर तरफ ये गलगला फैल गया इसका, मर्द और औरत दोनों इसमें यकसा तौर पर शरीक हो गए। सबका यही एजेंडा था कि औरत और मर्द जो है दोनों को बराबर हकूक मिलने चाहिए। और यहां तक बात पहुंची कि अगर कोई इसके खिलाफ बात करता है तो उसे पसमानगी की अलामत करार दिया जाता। 20वीं सदी के आगाज तक ये फिक्र सारी दुनिया में छा चुका था। अब इसी के मुताबिक कवानीन बनाए जाने लगे, इसी के मुताबिक हर शोबे में मर्दों की तरह औरतों को भी शामिल किया जाने लगा। लेकिन ये तजर्बा इतना नाकाम साबित हुआ, तकरीबन 200 साल जद्दोजहद के बाद भी अब तक औरत को मर्द के बराबर दर्जा तो नहीं मिल सका। औरत आज भी तमाम जिंदगी के शोबों में उसी तरह पीछे है जिस तरह वो आज़ादी निस्वा की तहरीक से पहले पीछे थी। इस तहरीक का अमली नतीजा क्या निकला? इसके सिवा कुछ भी नहीं कि औरत घर से बाहर आ गई, वो हर जगह मर्दों के साथ चलती फिरती नजर आने लगी, औरत ने अपनी निस्वानियत गंवा दी। और इसकी कीमत में इसको क्या मिला? कुछ भी नहीं। क्या वो जो और मर्दों के बराबर मकाम चाहती थी वो उसको मिल गया? बिल्कुल भी नहीं। बल्कि हुआ क्या, हर जगह तस्वीरों में, बल्कि आजकल तो ये हालात है कि एक सिगरेट बेचना हो ना, उसके लिए भी औरत की तस्वीर जब तक ना लगाए इनका सिगरेट नहीं बिकता। बल्कि एक लतीफा किसी ने लिखा हुआ था, कल मैं पढ़ रही थी, किसी मर्द ने लिखा हुआ था कि भाई साबुन बेचने के लिए भी औरत ही की तस्वीर आपको चाहिए, क्या हम नहीं नहाते, कैसे औरतें नहाती हैं। तो बात तो ठीक है, जो मर्दाना चीजें हैं वो बेचने के लिए भी, अगर वो शेफ की ब्लेड की तस्वीर बेचना है ना तो उसमें भी औरत की तस्वीर है। तो औरत ने अपना बहुत नुकसान किया इस मामले में, लेकिन मिला उसको कुछ भी नहीं। आजादी निस्वा की ये जो तहरीक चली, इसकी मुकम्मल नाकामी के बाद दोबारा लोगों ने इस मसले की तहकीक शुरू की। सारी दुनिया में खालिस साइंसी अंदाज में इसका मुताला शुरू किया गया। आखिर ये साबित हुआ कि औरत और मर्द के दरमियान तख्लीकी फर्क है, और यही तख्लीकी फर्क वो असल सबब है जिसकी बिना पे औरत को जिंदगी के शोबों में मर्द के बराबर दर्जा नहीं मिल सकता। औरत के बारे में दीनी नुक्ता नजर को झूठे फलसफों ने जिस तरह मुश्तबे बनाया था, साइंस के हकायक ने दोबारा इसको साबित शुदा बना दिया। अब सवाल ये है कि जब ये साबित हो गया कि औरत और मर्द के बारे में वही नुक्ता नजर सही है, इसके बावजूद क्यों ऐसा है कि आज भी लोग उसी पुरानी बात को दोहराते हैं? आज भी इस्लाम पर इल्जाम लगाया जाता है कि उसने औरत को कमतर दर्जा दिया है। तो हमें देखना यह है कि क्या इस्लाम ने वाकई औरत को कमतर दर्जा दिया है? कभी हमने इस्लाम की तालीमात को पढ़ के देखा है कि इस्लाम हमें क्या कहता है औरत के बारे में? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस देख लें, हमने तो मौलवियों से सुनी है ना बातें, बल्कि मौलवी भी इस मौजू पे कम ही बात करते हैं, बस सुनी सुनाई बातें हम करते हैं अपनी आंखों से। जैसे ये आयत आज हम अपनी आंखों से पढ़ रहे हैं, कव्वाम का मतलब है, ऐसे हमने खोल के देखा कि मीनिंग इसका क्या है, कव्वाम के बाद अला आता है तो मीनिंग क्या होता है। तो ये कुछ अहादीस मैंने कलेक्ट की, ये मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ कि अल्लाह हमें क्या फरमाता है औरत के बारे में, अल्लाह ताला के फरामीन क्या हैं। अभी ये तो आयत हमने अभी कुछ ही दिन पहले पढ़ी है, सूरह निसा की आयत है कि वह आशिरुहुन्न बिलमारूफ, उनके साथ यानी औरतों के साथ अच्छी तरह गुजर बसर करो, अगर वो तुम्हें नापसंद हो तो हो सकता है कि एक चीज तुम्हें नापसंद हो मगर अल्लाह ने उसमें तुम्हारे लिए बहुत बड़ी भलाई रख दी हो। सुभान अल्लाह, मर्दों से कहा जा रहा है, किसके हक में बात हो रही है? औरत के हक में मर्दों से कहा जा रहा है, हुन्ना, इनसे, इन औरतों से, आशिरु हुन्ना, इनसे अच्छे तरीके से मामला किया करो,
अच्छी तरह गुजर बसर किया करो। हो सकता है कोई बात तुम्हें उनकी नापसंद हो तो अल्लाह ने कोई और ख्याल रखती होगी इनमें तुम्हारे लिए। फिर दूसरी आयत जो है ये सूरह बकरा की, ये भी हम पढ़ चुके हैं, वला हुन्ना मिसलुल्लदी अलैहिन्ना बिल मारूफ, और औरतों के लिए भी मारूफ तरीके पर वही है जो मर्दों के लिए है, यानी औरतों के हकूक भी वैसे ही हैं जैसे मर्दों के हकूक हैं, और मर्दों को उन पर एक दर्जा हासिल है। ये वाली बात हजम नहीं होती, ये वाली बात नहीं बर्दाश्त होती। लिर्रिजाली अलैहिन्न दरजा, ध्यान से सुन लें, मर्दों का एक दर्जा ऊपर है। जो औरतें और मर्दों की बराबरी चाहती हैं, क्या वो इस आयत को निगेट करती हैं? क्या वो अल्लाह की, हम बेशक जितनी भी नमाजें पढ़ रहे हैं, हज कर रहे हैं, रोजे रख रहे हैं, अगर हमारी ये सोच है कि दोनों हर लिहाज से बराबर है, तो इस आयत का क्या करेंगे भाई? वो हमारी नमाजें, हमारे रोजे, हमारी इबादात, वो क्या देंगी हमें वो, जब हमने अल्लाह की आयतों का इनकार कर दिया। लिर्रिजाली अलैहिन्ना दरजा, मर्दों के लिए एक दर्जा ऊपर है। वल्लाहु अजीजुन हकीम, और असल गालिब तो अल्लाह है, वो हिकमत वाला है, वो गालिब है, वो अजीज है, वो जो चाहे हुक्म दे सकता है, उसे पता है क्या चीज बेहतर है, तखलीक उसकी है ना, उसने बनाया मर्द को भी औरत को भी, उसे पता है किसको क्या कहाँ रखना है, किसको कौन सा दर्जा देना है, किसे कौन सी तकसीम कार में कौन कौन से काम किसको सौंपने हैं, उसे पता है भाई, उसने बनाया है। फिर सूरह निसा ही की आयत, लिर्रिजाली नसीब मिम्मा तरकल वालिदान वलअकरबून, अभी हमने पढ़ी कुछ दिन पहले, मर्दों के लिए इसमें हिस्सा है जो माँ बाप और रिश्तेदारों ने छोड़ा, और औरतों के लिए उसमें हिस्सा है जो माँ बाप और रिश्तेदारों ने छोड़ा, हाँ थोड़ा हो या ज्यादा, ये हिस्सा मुकर्रर है। इससे पहले कौन देता था औरत को विरासत में हिस्सा? औरत को तो खुद विरासत का माल समझ के तकसीम कर लिया जाता था। इस्लाम ने ये मकाम दिया औरत को कि उसको विरासत में हिस्सा मुकर्रर कर दिया उसका, किसी की जरूरत नहीं है कि वो खुद उसमें कोई कमी बेशी कर सके। आगे फरमाया वमिन आयात ही, और अल्लाह की निशानियों में से है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी जिन से बीवियां पैदा की ताकि तुम उनके पास सुकून हासिल करो, और उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह की निशानियों में से है। मियाँ बीवी का रिश्ता को अल्लाह ने आयतुन करार दिया, ये निशानी है, अल्लाह की कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है। ये वो अजीम रिश्ता अल्लाह ने बनाया जो जन्नत से चला था और जन्नत तक जाएगा। हम कुरान पढ़ते हैं ना, जब बात करते हैं कि जन्नत में क्या होगा, कोई ये नहीं होता बहन भाइयों की बात हो रही हो, फुफी चचा की बात हो रही हो, अजवाज की बात होती है, जोड़ों की बात होती है, मियाँ बीवी की बात होती है, जन्नत में आमने सामने तकिया लगा के बैठे होंगे, और ये सुकून का जरिया बनाया। फिर फरमाया जिसने बुरा अमल किया उसको उसी के बगदर बदला मिलेगा, मन आमिला सैयतन फला युजा इल्ला मिसलुहा, और जिसने नेक अमल किया खा वो मर्द हो या औरत, बशर्त के वो मोमिन हो, तो ऐसे लोग जन्नत में जाएंगे, खा मर्द हो या औरत। ये बताने का क्या मकसद था भाई? खा वो मर्द हो या औरत, ताकि पता चले मर्द तो औरत अल्लाह की नजर में बराबर हैं, वहां उनको बेहिसाब रिस्क दिया जाएगा। कुछ और भी आयात हैं तो यहाँ पे तो नहीं मैंने लिखी, एक सूरह निसा में आता है, और जो कोई नेक अमल करेगा, वमन यामल मिन सवालिहाति मिन ज़करिन अव उन्सा, वो मर्द हो या औरत, बशर्ते के वो मोमिन हो, तो ऐसे लोग जन्नत में दाखिल होंगे, उनकी जरा भी हक तलफी ना की जाएगी। इस आयत में क्या बताया गया? क्या चीज है जो अल्लाह के नजदीक इंसान को सुपीरियर करती है? नेक अमल, उसके लिए ये जरूरी नहीं है कि उसका मर्द होना जरूरी नहीं है, मर्द और औरत दोनों के लिए। फिर फरमाया सूरह नहल में मन अमिला सालिहन मिन ज़करिन अव उन्सा वहुवा मोमिनुन, जो कोई नेक अमल करेगा खा वो मर्द हो या औरत, लेकिन वो मोमिन हो, तो हम उसको जिंदगी अता फरमाएंगे, नुहयिन्नहु हयातन तय्यबा, अच्छी जिंदगी, हयात तय्यबा, और उनको अजर देंगे उनके बेहतरीन अमल के मुताबिक जो वो अमल करते रहे। फिर सूरह तौबा में आता है, और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के रफीक हैं, वो भलाई का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं,
वो नमाज कायम करते हैं और ज़कात अदा करते हैं और अल्लाह उसके रसूल की अताअत करते हैं, ये वो लोग हैं जिन पर अल्लाह रहम फरमाएगा। अल्लाह अजीज़ो हकीम है, ये सब काम करने में सब बराबर, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं कि मर्द अगर ज़कात देगा तो उसको इतने परसेंट मिलेगा, औरत अगर देगी तो उसको ये मिलेगा, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, सेम बराबर। यहाँ अल्लाह ने एक रखा दोनों को, एक ही पलड़े में दोनों को डाल दिया। फिर सूरह आल इमरान में आता है, हम पढ़ के आए हैं अभी, फस्तजाब लहुम रब्बुहुम अन्नी ला उज़ीउ अमल आमिलिन मिनकुम मिन ज़करिन अव उन्था, बस उनके रब ने उनको जवाब दिया कि मैं तुम में से किसी का अमल जाया करने वाला नहीं हूँ, खा वो मर्द हो या औरत, तुम सब एक दूसरे से हो। बस जिन लोगों ने हिजरत की और जब अपने घरों से निकाले गए और मेरी राह में सताए गए और वो लड़े और मारे गए, उनकी खताएं जरूर मैं उनसे दूर कर दूंगा, उनको ऐसे बागों में दाखिल करूंगा जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, ये उनका बदला है अल्लाह के यहाँ, और बेहतरीन बदला अल्लाह ही के पास। कुरान में जगह जगह अल्लाह ताला ने ये वाजे कर दिया कि मर्द हो या औरत अल्लाह की नजर में अमल के एतबार से बराबर है। फिर अहादीस में देखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया औरतों के बारे में, आपने फरमाया तुम में से सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है, और मैं अपने घर वालों के साथ तुम सबसे ज्यादा अच्छा हूँ। खैरुकुम खैरुकुम लियाहली व अना खैरुकुम लियाहली, इसके हक में बात हो रही है। फिर फरमाया कोई मोमिन मर्द किसी मोमिन औरत से नफरत ना करे, ये किसके हकूक की बात है, अगर इसकी कोई खसलत उसको नापसंद होगी तो कोई दूसरी खसलत उसको पसंद आ जाएगी। मोमिनों में फिर फरमाया मोमिनों में सबसे कामल ईमान वाला वो है जो अखलाक में सबसे अच्छा है, और तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवियों के साथ अच्छा हो। एक हदीस में अच्छी औरत की तारीफ की, फरमाया हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया सबसे बेहतर औरतें कौन सी हैं, आपने फरमाया वो औरत के मर्द जब उसे देखे यानी उसका शौहर तो उसको खुश कर दे, और जब वो किसी काम के लिए उसे कहे तो वो उसकी अताअत करे, उसका हुक्म माने। यही तो मसला बनता है आगे, ये अतात और हुक्म का लफ्ज तो हमें पसंद ही नहीं, हम कहते हैं हुक्म कहाँ भाई, हुक्म क्यों माने, हम तो बराबर हैं, बराबरी में तो कोई हुक्म नहीं होता, कोई अतात नहीं होती। ये अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं जब वो उसे कोई किसी काम के लिए कहे तो उसकी अतात करे, और अपने नफ्स और अपने माल में वो मर्द की मर्जी के खिलाफ कुछ ना करे, अपने शौहर की मर्जी के मुताबिक चले। औरत को इस्लाम ने इतना बाइज्जत मकाम दिया कि फरमाया दुनिया की हर चीज सामान है, और दुनिया का सबसे अच्छा और कीमती सामान मता जो है, मताए दुनिया, व खैरु मताए दुनियल मरअतु सालिह, नेक औरत, नेक औरत दुनिया की बेहतरीन मता है। फिर फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या मैं तुम्हें ना बताऊं कि आदमी के लिए बेहतरीन जमा करने वाला माल क्या है, मैं नेक औरत, जब वो इसकी तरफ देखे तो वो इसको खुश कर दे, जब वो उसको हुक्म दे तो वो उसकी अताअत करे, जब वो मौजूद ना हो तो उसकी हिफाजत करे। फिर कुरान में जब ये आयत उतरी कि जो लोग सोना और चांदी जमा करते हैं उनके लिए बड़ी सख्त वईद है, तो बाद सहाबा ने कहा कि अगर हमें ये पता होता कि कौन सा माल बेहतर है तो हम इसी को ले लेते, सोना चांदी ना जमा करते। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे अफजल चीज अल्लाह की याद करने वाली जबान है, जो अल्लाह का जिक्र करे, और अल्लाह का शुक्र करने वाला दिल है, और मोमिन बीवी जो उसके ईमान पर उसकी मदद करे, उसके ईमान पर उसकी मदद करे, ऐसी बीवी। और अल्लाह के तकवा के बाद सबसे बेहतर चीज जो एक मोमिन पाता है वो नेक बीवी है, अगर वो उसे कोई हुक्म दे तो वो उसकी अताअत करे, अगर वो उसकी तरफ देखे तो उसे खुश कर दे, अगर वो उस पर कसम खा ले तो वो उसको पूरा करे, और अगर वो उससे गायब हो तो वो अपने नफ्स और उसके माल में इसकी खैरख्वाही करे। ये हैं हमारे प्यारे नबी के अकवाल, ये हैं आपकी बातें जो औरतों के बारे में, औरतों के हकूक के बारे में आपने फरमाई। एक और बड़ी प्यारी हदीस है, हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया औरतों के साथ अच्छा सलूक करो, क्योंकि औरत पसली से पैदा की गई है और पसली में सबसे ज्यादा टेढ़ उसके ऊपर के हिस्से में होती है, अगर तुम उसको सीधा करने लगो तो तुम उसको तोड़ दोगे, और अगर तुम उसको छोड़ दो तो वो वैसी ही रहेगी। बस तुम औरतों के साथ अच्छा सलूक करने में मेरी नसीहत को कबूल फरमा लो,
कितनी प्यारी बातें हैं, कैसी खूबसूरत बातें हैं जिनसे हमें ये पता चलता है कि अल्लाह के नबी और कुराने पाक, अल्लाह के नबी के फरामीन और कुराने पाक के जो आयात हैं, इन दोनों ने औरत को एक आला मकाम दिया है, एक इज्जत वाला मकाम दिया है। और औरत जो है वो एक ये बात, अर्रिजालु कव्वमून अलन निसा बिमा फज्जलल्लाहु बाज़हुम अला बाज़, इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रही, इसको हजम नहीं कर पा रही कि मर्द कवाम क्यों है। चले वो गैर मुस्लिम औरतें तो गैर मुस्लिम हैं, मैं कहती हूं कि मोमिन औरत, ईमान वाली औरत, इस्लाम वाली औरत, जिसको अल्लाह ताला ने इस दुनिया में, जिसने अल्लाह के नबी का कलमा पढ़ा, जिसने कुरान पढ़ा, और कुरान पढ़ने के साथ साथ भी मोमिन औरत अगर कुरान की बातों पे उसका दिल दिल में जरा सा शक और शुबा भी अगर है, तो उसका ईमान कहाँ चला गया? इस पे गौर करने की बात है। अगर हम इस बात पे गौर करें ना, इस आयत पे, इन्नी जो भी मैंने पढ़ी, इन्नी लाउजीओ मला आमिल मिनकुम मिन ज़करिन व उन्सा बाज़ुकुम मिन बाज़, इसमें जो जो लफ्ज़ है ना, बाज़ुकुम मिन बाज़, इसमें है कि इसका तर्जमा होगा कि तुम आपस में एक दूसरे का जुज हो। बाज़ुकुम मिन बाज़, अल्लाह ये भी कह सकता था ना कि मैंने मर्द को औरत पर फजीलत दी, जैसे यहाँ फरमाया फजल अल्लाह बाज़हुम अला बाज़, अल्लाह ये भी फरमा सकता था कि फजल अल्लाह हु, अल्लाह ने फजीलत दी उनको, फजल अल्लाह अलैहिन्ना, अल्लाह ने उन मर्दों को, इन औरतों पर फजीलत दी, लेकिन अल्लाह ने ऐसे नहीं फरमाया। बाज़हुम अला बाज़ कह के बड़ी बारीक नुक्ता एक समझा दिया, ये मर्द और औरत की हैसियत के बारे में एक जामे बात है। इस बात को अगर लफ्ज़ बदल कर कहना हो तो ये कहा जा सकता है कि मर्द और औरत एक दूसरे के शरीक हयात हैं, दोनों एक दूसरे का हिस्सा हैं, दोनों एक दूसरे के लिए बराबर के साथी हैं। अगरचे दोनों की सिंफ एक दूसरे से मुख्तलिफ है, एक मुजक्कर है और दूसरा मोनस है, मगर इंसानी मर्तबे के लिहाज से दोनों बिल्कुल यकसा हैं। जो दर्जा एक का है वही दर्जा दूसरे का है, हकूक के एतबार से दोनों के दरमियान किसी किस्म का कोई इम्तियाज नहीं। यही बात हदीस में भी बताई गई है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्द जो है वो औरत का एक हिस्सा है, जैसे आजकल कहते हैं ना बेटर हाफ, तो इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्द औरत, मर्द एक दूसरे का हिस्सा है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह इसको कल हम कंटिन्यू करेंगे, यहीं से कल का हमारा इंशाल्लाह लेसन शुरू होगा। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत।